क्या हुआ? हाँ, दुखी क्यों हो रहे हो? पापा जा रहे हैं। हाँ मिट्टू, दुखी क्यों हो रहे हो आप? दुखी नहीं होना। हम्म। दूध दूध लेके आओ, दूध इसके लिए दूध पियोगे? आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मिट्टू दूध पियोगे? अच्छा ठीक है, आपको दूध पिलाऊंगा अभी, ठीक है ना? दूध पियोगे ना? दूध पिलाऊंगा, दूध दूध पिलाऊंगा, ठीक है? हाँ अभी